أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين کہ بے شک میری نماز میری قربانی میری زندگی میری موت صرف اللہ رب العزت کے لیے ہے جو تمام عالمین کا رب ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام میری پہچان لے کر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہیں۔ جناب اللہ رب العزت سے ایک دعا ہمیشہ کیجئے اور وہ ایک دعا کرنا اپنا مقصد بنا لیجئے کہ پروردگار عالم ہمیں اپنے فیصلوں کے آگے اپنا سر تسلیم خم کرنے والا بنا دے، کیونکہ ممکن ہے کہ کوئی چیز ہمیں پسند ہو لیکن وہ ہمارے حق میں بہتر نہ ہو، ہمارے لیے بہتر نہ ہو، تو پھر وہ چیز پسند کی جائے جو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے پسند فرمایا ہے۔ تو اسی کو اپنا منشا بنا لیجئے۔ ہمارا مقصد اور منشا یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی رضا اور اس کی خوشنودی، یعنی راضی برضا رہیے کہ اس پاک پروردگار عالم نے ہمیں جو کچھ عطا کیا، ہمیں جیسا بھی عطا کیا ہے اس کی رضا ہے، تو اس کی رضا میں راضی رہنے کی کوشش کیجئے کہ اپنی بہتری کا خیال جب ہم اپنے دل میں لائیں گے تو نہیں معلوم کہ جس چیز کو ہم اپنی بہتری سمجھ رہے ہیں، جو اللہ نے ہمارے لیے رکھا ہے، اس میں بہتری ہے، وہی حق ہے، وہی درست ہے۔ تو جب ہم اس طرح سے اپنے ذہن کو اپنے ذہن کی تربیت کریں گے تو یقینی طور پر اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی اور ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہمارے ساتھ شامل ہو جائے گی۔ آج آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ ہم جس عنوان پر گفتگو کریں گے وہ ہے اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی۔ اس تعلق سے بہت پیاری شخصیات ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف رکھتی ہیں جو اس بہت ہی پیارے خوبصورت موضوع پر گفتگو فرمائیں گی، اور کچھ ہم اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اپنے خیالات کو، اپنے کردار کو اس طرح سے ڈھالیں کہ جیسا کہ اللہ رب العزت چاہتا ہے، اللہ تعالی ہم سے جیسا ہونا چاہتا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے سب سے پہلی نشست پر ایک ایسی شخصیت جن کو آپ جانتے ہیں، کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں، سب ان سے واقف ہیں، ہمارے پروگرام میں ہمیشہ اکثر و بیشتر شامل ہوا کرتی ہیں، ڈاکٹر زنیرہ عمبر صاحبہ۔ آئیے خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ڈاکٹر صاحبہ مزاج بخیر ہیں، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ۔ اور ان کے ساتھ جو شخصیت تشریف رکھتی ہیں، میری استاد بھی ہیں، میں ان سے اکثر و بیشتر رہنمائی بھی حاصل کرتی رہتی ہوں، اور آپ لوگ بہت محبت سے ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں اس پروگرام میری پہچان میں، ڈاکٹر پروفیسر ناہید ابرار صاحبہ ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحبہ مزاج بخیر ہیں، اللہ کا احسان ہے زینب۔ ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر زنیرہ صاحبہ، دونوں ڈاکٹر ہیں آج ہمارے پروگرام میں، تو زنیرہ صاحبہ یہ آپ ارشاد فرما دیجئے کہ جیسا کہ ہم نے اپنے ناظرین کے بھی گوش گزار کیا کہ اللہ کی رضا و خوشنودی آج کا ہمارا جو عنوان ہے، ہم آغاز کر لیتے ہیں کہ اس سے مراد کیا ہے۔ سب سے پہلے آپ یہ بتا دیجئے ازرو قرآن، قرآن مجید فرقان حمید کی روشنی میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کی بے شمار مقامات پر اسی انداز سے تعریف فرما رہے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، کہ کچھ اللہ کے بندوں میں سے ایسے بھی ہیں جو یشری یعنی فروخت کر دیتے ہیں، خرید و فروخت دونوں کے معنوں میں ہے، لیکن یہ کہ وہ بیچ ڈالتے ہیں اپنے نفس یعنی اپنی جان کو، کس لیے؟ کہ وہ چاہتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ تو پہلے ہی اپنے بندوں سے بے پناہ محبت فرمانے والے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ہر لمحے اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے۔ رضا، یا جس کو ہم رضا بھی کہتے ہیں، خوشنودی بھی کہتے ہیں، وہ ہے کسی کی مکمل طور پر ایسی حمایت کہ جس سے وہ کہتے ہیں نا 100% آپ سے سیٹسفائیڈ ہے اور وہ راضی ہے، آپ سے بہت ہی خوش ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالی کی شان کہ اللہ تعالی اپنے بندوں سے جو اس کی مرضی کے کام کرتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ وہ اس کی رضا تلاش کریں یا حاصل کریں یا پالیں، تو اللہ تعالیٰ ان سے راضی بھی ہو جاتا ہے۔ تو انسان کا جو مقصد حیات ہے، اور خصوصی طور پر جب عقیدہ ہمیں مل گیا، اسلام نظریہ حیات مل گیا، تو یہ بتا دیا گیا کہ ہمارا سب سے بڑا انعام
जो दुनिया और आखिरत में हमें नसीब होगा वो अल्लाह सुबहानहू ताला की रदा और उसकी खुशनूदी है। दुनिया में भी आप देखते हैं कि कोई शख्स अगर आपसे वसाइल में ज्यादा है या आप उसके मोहताज हैं या आप उसकी मदद के या उसकी फेवर्स के मोहताज हैं, तो क्या आपके पास ये तसव्वुर है कि आप उसको नाराज कर लें, यानी वो आपसे राजी ना हो। कोई मालिक अगर अपने गुलाम या मुलाजिम से राजी नहीं है या उसका ओपोजिट वर्ड रिजा का जो है वो उसका गजब या उसकी नाराजगी कि अगर वो नाराज है तो क्या गुलाम ये समझ सकता है कि उसके लिए फिर कोई खैर बाकी रह जाएगी। तो वो रब जो हमें अनगिनत नेमतें अता फरमा रहा है और इतनी नेमतें कि अगर हम उन्हें शुमार भी करना चाहें तो शुमार नहीं कर सकते। बस इंसान ये चाहे कि मेरा रब भी मुझसे राजी रहे। और जैसे आपने तारुफ में बयान फरमाया कि ये ख्याल करना कि अल्लाह ने मुझे जिस हाल में रखा है, जब हम गुनाह पर सब्र करते हैं, गुनाह से बचते हैं, जब हम इस्तकामत के साथ नेकी पर डटे रहते हैं, हर दो में हमारा मकसद रज़ाए इलाही हासिल करना होना चाहिए। तो जो कुछ हुआ, जो हो चुका और जो हो रहा है या होगा, मोमिन का ये अकीदा होना चाहिए कि इसमें मेरे रब की रजा शामिल है और मुझे हर हाल में, चाहे जिंदगी में दुख आए, तकालीफ आए, परेशानियां, मुश्किलात आए या महरूमी आए, बहुत सी चीजें हम चाहते हैं हम नहीं पा सकते उन्हें, हम अपने तई अपने तौर पर उसके लिए सही डायरेक्शन में कोशिश करें लेकिन फिर अपनी तकदीर पर राजी हो जाए। और मूसा अलैहिस्सलाम से उनकी कौम ने पूछा था ना कि हमें कैसे पता चलेगा अल्लाह ताला हमसे राजी है या नहीं, तो अल्लाह सुबहानहू ताला ने जवाब में फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम से कि जो मेरी कजा पर राजी है मैं उससे राजी हूँ, यानी तुम अगर अपनी तकदीर पर राजी हो बस याद रखो कि फिर मैं तुमसे राजी हूँ। सुभान अल्लाह। जिस तरह से डॉक्टर जुनैरा अंबर साहिबा ने इरशाद फरमाया, डॉक्टर नाहिद अब्रार आपसे मैं जरूर ये पूछना चाहूंगी कि सबसे पहले तो हम कुरान मजीद से रहनुमाई हासिल करते हैं, जैसा कि फरमाई हमारी रहनुमाई डॉक्टर जुनैरा अंबर साहिबा ने, हदीस मुबारक में, सीरत मुबारक हमारे इस तरह से इस ताल्लुक से यानी अल्लाह की रजा और खुशनु के ताल्लुक से क्या रहनुमाई फरमाती हैं, आप फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ज़ैनब, रज़ाए इलाही मोमिन की मेराज और अहले जन्नत की आखिरी चाहत भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में दाखिल होने वालों में सबसे पहले उन लोगों को शामिल किया जाएगा जो हर अमल अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से दुआ फरमाते थे कि मेरे रब मुझे उन ऐसे अमल करने की तौफीक दे जो रजाए इलाही का बाइस हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस हाल में दुनिया से रुखसत हुआ कि उसने हर अमल खालिस अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए किया तो अल्लाह उससे राजी होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन एक पुकारने वाला पुकारेगा कि कहाँ है उम्मते मोहम्मदिया के फुकरा, उन्हें मैदान हश्र में तलाश करो जिन्होंने अल्लाह की रजा के लिए किसी को एक घूट पानी पिलाया था, अल्लाह की रजा खुशनुदी हासिल करने के लिए किसी को एक निवाला खिलाया था, कोई कपड़ा पहनाया था, किसी मोमिन की मदद की थी, उसके रंजोलम को दूर किया था, जाओ उसका हाथ पकड़ो और उसे जन्नत में दाखिल कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम की एक जमात के पास से गुजरे तो कहने लगे कि तुम लोग क्या हो, तो उन्होंने कहा या रसूलल्लाह हम तो मोमिन हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे ईमान की क्या निशानी है, तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह हम आजमाइशों पर सब्र करते हैं, आसूदगी में अपने रब का शुक्र बजा लाते हैं, हर अमल अल्लाह की रजा और खुशनुदी के लिए करते हैं और हर हाल में अल्लाह की रजा पर राजी रहते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम है उस परवरदिगार की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, तुम लोग मोमिन हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया कि लोगों सुन लो, देख लो, जान लो, अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं जो ना अंबिया हैं ना शोदा हैं लेकिन अल्लाह से खास कुर्ब ताल्लुक रखते हैं। तो लोगों ने कहा कि या रसूलल्लाह उनकी सिफात क्या है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उनकी सिफत यह है कि वो अल्लाह की रजा और खुशनुदी हासिल करने के लिए एक दूसरे के साथ सच्ची और खालिस मोहब्बत करते हैं और रोज़े क़यामत में जब सब लोग घबरा रहे होंगे ना उन पर कोई घबराहट होगी, ना उन्हें कोई खौफ होगा, ना वो
गमगीन हो गए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, मुशरिकीन के खिलाफ जहाद लड़ने के अलावा भी कोई जहाद होता है? तो अबू बकर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ए अबू बकर, अल्लाह की सरजमी पर कुछ मुजाहिदीन ऐसे रहते हैं जो शहदा से अफजल हैं, वो खाते पीते हैं, उन्हें रिस्क मिलता है, जन्नत को उनके लिए संवारा जाएगा, क़यामत के दिन वो लोग नूर के मुंबरों पर होंगे। तो अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि या रसूल अल्लाह, वो कौन लोग हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये वो लोग हैं जो अल्लाह की रजा के खातिर मोहब्बत करते हैं, अल्लाह के खातिर दोस्ती रखते हैं, अल्लाह के खातिर दुश्मनी रखते हैं, और उनका हर अमल अल्लाह की रजा और खुशनुदी हासिल करने के लिए होता है। तो हर मुसलमान पर यह लाजिम है कि वह ऐसे अमल करे जिससे अल्लाह की रजा और खुशनुदी हासिल हो, क्योंकि अल्लाह की रजा में जो है वो जहन्नुम से निजात और जन्नत में जाने वाला अमल है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप डॉक्टर साहिबा जिस तरह से गुफ्तगू फरमा रही थी अल्लाह की रजा और खुशनुदी के ताल्लुक से, हमें कभी कभी कोई तकलीफ पहुंचती भी है, तो ये आप यकीन रखिए इस बात पर, कामिल यकीन रखिए कि जब कोई मुश्किल हमारे सामने आती है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस मुश्किल में डालने से पहले उसको आसान करने का, उस मुश्किल से निकलने का हमारे लिए रास्ता और वसीला पहले बनाता है। तो अपने दिल को ये इत्मीनान दिला दीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर कोई परेशानी हमारी इस वक्त वक्ती तौर पर हमारी जिंदगी में है तो वो हमारा इम्तिहान भी है, हमारे सब्र का इम्तिहान भी है। तो हमें इस्तेकामत के साथ उस पर डटे रहना है, सब्र करना है और नेमत पर शुक्र करना है। एक वक्फे पर जनाब हमें जाना है, हाजिर होते हैं इस मुख्तसर से वक्फे के बाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वक्फे के बाद एक मरतबा फिर आप सबका खैर मकदम है। और जनाब, जब हम वक्फे पे जाने से कबल गुफ्तगू डॉक्टर साहिबा फरमा रही थी, डॉक्टर नाहिद अबरार साहिबा, और हम हमेशा ये दुआ भी करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें वो आमाल करने की तौफीक अता फरमाए, वो अफ़ाल करने की तौफीक अता फरमाए कि जो अल्लाह की रजा और खुशनुदी का बाइस बने। तो डॉक्टर साहिबा, आप ये बता दीजिए वो कौन से अमाल हैं जो अल्लाह की रजा और खुशनुदी का बाइस बनते हैं, वो कौन से अफ़ाल हैं, क्या फरमाइएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन हर वो काम जिसका हुक्म दिया गया उसके करने से, और हर वो काम जिससे रोका गया उसके रुकने से। लेकिन कुरान पाक की मुतअद्दिद आयात में, यानी अगर हम डिफरेंट एंगल से देखते हैं, तो अल्लाह सुबहानहु ताला इरशाद फरमाते हैं कि वो जो नेकी का मशवरा देते हैं या भलाई की दावत देने के लिए, भलाई की बात करने के लिए, खैरात करने के लिए, या लोगों में सुलह कराने के लिए बात करते हैं या सरगोशी भी करते हैं, अल्लाह की रजा उनका मकसूद होता है, अल्लाह सुबहाना उताला ऐसे लोगों से राजी है। फिर सबसे अहम बात ये याद रखिए कि तकवा, जो बार बार कुरान पाक में हुक्म दिया जा रहा है कि इत्तकुल्लाह, कि बार बार कहा जा रहा है कि अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, मुत्तकीन की सफों में शामिल हो जाओ। क्यों? क्योंकि कयामत के दिन सबसे पहले ऐलान किया जाएगा कि वो लोग कहाँ हैं जो अल्लाह का तकवा अख्तियार किया करते थे। सबसे पहले मैदान महशर से उनको इकट्ठा करके अल्लाह सुबहानहु ताला जन्नत की तरफ भिजवा देंगे। और एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से बैत ली और फरमाया कि तुम में से कौन है जो अपनी जिंदगी अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए फरोख कर दे, यानी अपने आप को हवाले कर दे, जैसे गुलाम का वक्फ कर दे। जैसे गुलाम का कॉन्सेप्ट था ना, अब चूंकि आजकल अल्हम्दुलिल्लाह वो जमाना अब नहीं रहा स्लेवरी का, लेकिन उसको समझाने के लिए हम यूं बात करते हैं कि गुलाम जो था, जो उसको खरीद लिया करता था, वो मुकम्मल तौर पे उसका फरमा बरदार होता था, गोया कि उसने अपना नफ्स उसके हवाले कर दिया। वो उसको खिलाएगा तो खा लेगा, बिठाएगा जहां वहां बैठ जाएगा, जो काम करने का हुक्म देगा वो काम करेगा। तो अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि कौन है जो अपने नफ्स को अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए बेचना चाहता है? तो सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन सवाल फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बदले हमें क्या मिलेगा? अल्लाह, मुसलमान तो तिजारत करता है ना। तो फरमाया ठीक है, हम यानी इसका रिटर्न क्या होगा? आपने एक चीज बेची है तो उसका कुछ मुआवजा भी तो होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ, उसका मुआवजा अल्लाह की रजा है, यानी अल्लाह सुब्हानहू ताला तुमसे राजी हो जाएगा, तुम्हें जन्नत मिल जाएगी। तो फरमाते हैं सहाबे कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर आप गवाह रहिए, हमने अपनी जानों को अल्लाह के लिए बेच दिया है। तो यही वाली वो बात आ गई कि मैं यशरी, वो जो बेच दे नफ्स, अपनी जान को अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए। तो ख्याल हमें यही रखना है कि हर वो काम हम करें, इसमें खैरात का बहुत बड़ा दखल है अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए, और
کیونکہ ون تھرڈ جو ہے نا حقوق العباد میں سے وہ صدقہ اور خیرات کی تعلیمات ہمیں نظر آتی ہیں. یہ تو اللہ سے تجارت ہی تجارت ہے بے شک. اس میں گناہ بھی بخشے جا رہے ہیں, اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا بھی حاصل ہو رہی ہے, اس میں مال پاک بھی ہو رہا ہے. تو یہ خیال بس ایک چیز کا تھوڑا سا دھیان ہمیں رکھنا پڑے گا کہ جو بھی ہم کام کریں بس وہ رضا الہی کے لیے ہونا چاہیے. یعنی اگر اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے تبھی اللہ کی رضا نصیب ہوگی, تبھی اس کا ریٹرن ملے گا. تو ہر وہ کام, یعنی جیسے ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا کہ مومن مومن سے محبت بھی رکھتا ہے تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے رکھتا ہے, تو یہ بھی بہت ہے, کافی ہے اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا نصیب ہونے کے لیے. اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے کسی بھوکے کو کھلایا, قرآن پاک میں فرمایا نا اللہ کی محبت میں مسکین کو جو کھانا کھلاتے, اور پھر فرما دیا قرآن پاک میں واضح طور پر لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, کہ تمہیں نیکی میں کمال مل ہی نہیں سکتا جب تک کہ تم اپنی محبوب چیز خرچ نہ کر دو. اور ایک آیت مبارکہ جس پہ میں اپنے جواب کو روک دوں گی, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو مجھ سے محبت کرتے ہیں آپ انہیں فرما دیجئے کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ بدلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی تم سے محبت فرمائیں تو تم میرے نبی کا اتباع کرو. تو اتباع رسول گناہوں کی مغفرت اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے راضی رہیں اور اس کی رضا جوئی کو تلاش کرنے کے لیے اپنی کوششوں کا رخ بھی اس طرف کر دیں. ہر زندگی کی تکلیف پر اللہ کی رضا کے لیے صبر کریں, ہر نعمت پر اللہ کی رضا کے لیے شکر کریں. تو یہ چھوٹے چھوٹے نیک اعمال ہیں, اگر ان میں اخلاص ہوگا تو ضرور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا نصیب ہوگی. اب آپ نے جو اتنی خوبصورت آیہ مبارکہ پڑھی ہے, یہ بڑی خوبصورت اور اس کا جو ترجمہ اتنے بہترین انداز سے آپ نے ارشاد فرمایا ہے, ڈاکٹر صاحبہ جیسا کہ ان لوگوں کا ذکر ہوا جو اللہ رب العزت کی رضا میں خوش ہوتے ہیں, راضی با رضا رہتے ہیں, آپ کچھ ان سعادت مند لوگوں کا احوال فرما دیجیے. دیکھیے زینب, رضائے الہی سے زیادہ کوئی محبوب اور کرام قدر چیز نہیں. بے شک یہی وہ جلیل القدر تمنا ہے جس کی وجہ سے خاشعین کی آنکھیں اشک بار, سوالین کے دل سوز, اور راتوں میں قیام کی وجہ سے قدموں پہ ورم آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رضائے الہی کو جنت سے بھی بلند مرتبہ اور اس سے بھی زیادہ فوقیت دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کو مخاطب کیا کہ اے جنت والوں, تو کہنے لگے کہ اے میرے پروردگار ہم حاضر ہیں, یہی ہماری سعادت ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے پوچھا تم لوگ راضی ہو؟ تو کہنے میرے رب ہم تجھ سے کیوں ناراضی ہوں, تو نے وہ چیزیں ہمیں دی ہیں جو کسی اور کو نہیں دی. تو رب نے فرمایا کہ میں تمہیں اس سے زیادہ افضل چیز دوں گا. تو لوگوں نے پوچھا کہ اے میرے رب اس سے زیادہ افضل چیز کیا ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تم سے راضی ہو گیا ہوں اور آج کے بعد کبھی تم سے ناراض نہیں ہوگا. میرے رب کی محبت اس سے زیادہ کیا چاہیے, اس سے زیادہ اور کیا چاہیے. اور پھر یہ دیکھیے کہ یہ اللہ کے نیک بندے, اطاعت گزار, سعادت مند بندے ہیں جنہوں نے اپنی ساری زندگیاں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے قربان کر دی کہ میری نماز, میری عبادت, میری قربانی, میری زندگی کا ہر عمل, میرا جینا مرنا میرے پروردگار کے لیے جو دونوں جہانوں کا مالک ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو دعوت حق دی کہ آؤ اللہ کی عبادت کرو, خدا واحد اللہ شریک ہے, تو نمرود کو بہت غصہ آیا اور اس نے آتش نمرود تیار کروایا کہ اس میں خلیل اللہ کو ڈال دو اور ہم خلیل اللہ کے جلنے کا تماشا دیکھیں گے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس میں ڈالا گیا تو کائنات کی ہر چیز نے اللہ سے سفارش کی کہ میرے رب تیرا خلیل اللہ آگ میں ڈالا جا رہا ہے, تو اسے نہیں بچائے گا. تو جب حضرت جبرائیل علیہ السلام گئے کہ ابراہیم تیری کوئی حاجت ہو تو بتا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میری کوئی حاجت نہیں ہے, چلے جاؤ یہاں سے, میں اپنے رب کی رضا پہ راضی ہوں, میں اپنے رب کی رضا پہ راضی ہوں, وہ بہترین کارساز ہے, میرا رب میرا مالک ہے. تو دیکھیے ان کی ایمانی طاقت اور قوت کو دیکھ کر پروردگار عالم نے آتش نمرود کو گل و گلزار میں بدل دیا. اسی طرح حضرت انس نبی کریم صلی اللہ
अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ अबू सैफ के घर गए तो हजरत इब्राहिम जाकनी के आलम में थे, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से देखा तो उनकी मुबारक आंखों से आंसू बहने लगे। तो हजरत अब्दुलरहमान बिन औफ ने कहा कि या रसूलल्लाह आपकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औफ ये शफकत के आंसू हैं, ये मोहब्बत के आंसू हैं, आंखें आंसू बहाती हैं। फिर ये कलमात अदा किए कि आंखें आंसू बहाती हैं, दिल गमगीन हो जाता है, लेकिन हमारी जुबान से वही अल्फाज अदा होते हैं जिससे हमारा रब खुश होता है। इब्राहिम हमें आपकी जुदाई का बहुत गम है। इसी तरह हजरत आसिया ने अपना ईमान अपने शौहर से छुपा रखा था, जब फिरौन को पता चला तो उन्होंने उसको जलती हुई रेत पे लिटाया, मीखे गाड़ दी, तो आसिया ने कहा कि फिरौन मेरा वजूद तेरे पास है लेकिन मेरा दिल मेरे रब की पनाह में है, तू मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दे लेकिन मैं अपने रब की इबादत उसकी चाहत उसकी मोहब्बत नहीं छोड़ूंगी, खुदा वाहिदुल्ला शरीक है। देखिए जब हजरत मूसा अलैहि सलाम का वहां से गुजर हुआ तो हजरत आसिया ने पूछा कि मूसा ये बता दो कि मेरा रब मुझसे राजी है या नहीं। तो हजरत मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि ए आसिया आसमान पर फरिश्ते तेरा इंतजार कर रहे हैं और तेरा रब तेरे कारनामों पर फख्र कर रहा है। तो जो लोग अपनी जिंदगी का हर अमल अल्लाह की रजा और खुशनुदी हासिल करने के लिए करता है, तो मेरा भी ये ईमान है कि हम जितना भी परेशान हों मेरा रब हमें भूलने वाला नहीं। मेरे रब को जब भी हम दिल की गहराइयों से पुकारते हैं तो हम कभी महरूम नहीं रहते। तो अल्लाह ताला से यही इल्तिजा है कि अल्लाह हमें ये तौफीक अता फरमा कि हम अपनी जिंदगी का हर अमल तेरी रजा और खुशनुदी हासिल करें और इन सादतमंद नेक बंदों की तालीमात पर अमल करें जिन्होंने अपनी जिंदगियां अल्लाह और उसकी राह में वक्फ कर दी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब जिस तरह से आप बता रही थी कि हम जब दुआ करते हैं तो यकीनी तौर पर वो हमारे उठे हुए हाथों की लाज रखता है, वो परवरदिगार आलम हमारी दुआओं को रद्द नहीं फरमाता, वो कबूल फरमाता है हमारी दुआओं को। और जिस तरह से हमारे असलाफ का ये तरीका रहा, आपने भी इरशाद फरमाया, अब हजरत राबिया बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि इबादत गुजार खातून है, रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी इस ताल्लुक से बेशुमार हदीसें मुबारक हमें मिलती हैं, लेकिन अगर हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा की बात करें तो हम ये देखते हैं कि जब वो कलाम करती हैं तो कलाम इलाही पर मबनी कलाम होता है, देर तक रात को खड़ी रहती हैं अल्लाह के हुजूर, यहाँ तक कि दिया बुझ जाता है। तो ये वो लोग हैं जो अल्लाह को राज़ी रखने के लिए हमतन गोश हैं, अल्लाह को राज़ी रखने के लिए इतना कोशिश करते हैं, इतनी तगोदो करते हैं कि उस के हुजूर हम वक्त हाजिर रहती हैं और गुनाहों से तौबा करते हैं, इस्तग़फार करते हैं, हालांकि वो गुनाहों से पाक हैं। एक वक्फे पर जनाब हमें जाना है, हाजिर होते हैं इस मुख्तसर से वक्फे के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मेरी पहचान में एक मरतबा फिर आप सबका खैर मकदम है। मेहमान शख्सियात भी तशरीफ रखती हैं, डॉक्टर जुनैरा अंबर तशरीफ रखती हैं, उनके साथ तशरीफ फरमा है डॉक्टर नाहिद अबरार साहिबा। अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा और खुशनूदी इस उनवान से आज गुफ्तगू की जा रही है और हम दुआ भी कर रहे हैं कि परवरदिगार आलम जो हम यहाँ पर कलाम सुन रहे हैं, जो कलाम हम कर रहे हैं, अल्लाह ताला हमें उसकी अमल की भी तौफीक अता फरमाए। डॉक्टर साहिबा, जैसा कि हम जाहिर इब्तदाई वक्त से ये बात कर रहे हैं कि अल्लाह की रजा और खुशनूदी किस तरह से हासिल करें, उनका अहवाल भी जाना हमने कि जिनसे अल्लाह राजी है, आप ये इरशाद फरमा दीजिए कि राजी बरजा रहने के फवाइद क्या समरात हैं, क्या फवाइद हैं, क्या असरात हैं, ये भी आप इरशाद फरमा दीजिए। और फिर जो इससे इन्हराफ करते हैं कितना नुकसान, क्या नुकसानात उनको उठाने पड़ते हैं, इस ताल्लुक से फरमा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल वाज़े वाज़े अहकामात। और देखिए ये वो सिचुएशन है नफसियाती तौर पर भी, दुनिया में हम रहते तो हर चीज़ हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं हो सकती, हत्ता कि जो हमारी अपनी औलादें हों वो भी जरूरी नहीं कि हमारी मर्जी के मुताबिक हो जी। तो मौसम हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं हो सकते, हर चीज अल्लाह सुबहाना तआला के निज़ाम के तहत अपने अपने दायरे में है। कुछ चीज़ें हमें पसंद हैं, कुछ नापसंद हैं, कुछ मवाफिक हैं हमारे, कुछ नामवाफिक हैं। अब अगर इंसान अपने नफसियाती तौर पर भी इस चीज़ का तजिया करता है कि अगर कोई चीज़ मुझे नापसंद है तो पहला यहाँ पर इसका हल यह है कि अल्लाह सुबहाना तआला ने सूरह बकरा में भी इरशाद फरमा दिया, बहुत मुमकिन है कि कोई चीज़ तुम नापसंद करते हो लेकिन अल्लाह ने उसमें तुम्हारे लिए खैर रखी हो, और बहुत मुमकिन है कि
किसी चीज की तुम ख्वाहिश करते हो यानी तुम्हारी पसंदीदा हो लेकिन अल्लाह सुबहानहु ताला ने उसमें तुम्हारे लिए खैर नहीं रखी, तो ये तस्वुर आपको इतना कॉन्फिडेंस देता है, इतनी कंटेंटमेंट देता है। अल्लाह की रजा तो नसीब होती है, सब्र और सुकून भी नसीब होता है। आप देखिए जो लोग इसके बरक्स मिजाज रखते हैं वो कितने डिप्रेस और कितने हाइपर, कितने परेशान रहते हैं, यानी उनका हमेशा फोकस, उनकी नजर, उनकी निगाह उस चीज को तलाश करती रहती है जो उनके पास नहीं है, और उस चीज पर उनकी निगाह ही नहीं जाती जो उनके पास है कि वो उससे राहत हासिल करें और सुकून पाएं। यही सबब था कि कुरान पाक में अव्वल सूरा सूरह फातिहा, किताब को खोलने वाली, आगाज करने वाली, हम उसमें क्या अल्लाह सुबहानहु ताला से दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, ए अल्लाह हमें सिरातल मुस्तकीम पर चलाइए, उन लोगों की राह पर चलाइए जिन पर इनाम हुआ। और अल्लाह के इनाम याफ्ता लोगों में सबसे बड़ा जो दर्जा है वो अल्लाह की रजा पर राजी रहने वालों का दर्जा है। फिर इसके बाद हम दुआ करते हैं गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, कि अल्लाह हमें उन लोगों में हरगिज़ शामिल ना कीजिएगा जो आपके गदब के सजावार थे, यानी कि वो वाली बात आ गई कि जो हकदार थे आपके अजाब के, तो ये हम पनाह मांगते हैं कि अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल ना करे जिन पर अल्लाह की रजा नहीं है। तो ये नफसियाती तौर पर, दुनियावी तौर पर भी, अगर आप रजा पर राजी, पर रजा जो टर्म हमारे यहाँ यूज की जाती है, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि सब्र दो तरह का है, एक पसंदीदा चीज के ना मिलने का और एक ना पसंदीदा चीज के मिल जाने का। तो वो शख्स जो हर चीज पर अल्लाह की रजा समझकर काने रहता है, यानी कि वो रिलैक्स हो जाता है कि ठीक है मैंने अपनी कोशिश तो की। कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी उसने कोशिश की। आपने कोशिश की, अब आप जान लीजिए कि अगर मुझे मेरी कोशिश के बावजूद भी ये चीज नहीं मिली तो मेरी रब की रजा इसी में थी, तो आप मुतमईन रहेंगे, खुश रहेंगे, रिस्क में बरकतें होंगी, इजाफा होगा, ताल्लुकात अच्छे रहेंगे, माहौल खुशगवार रहेगा, सेहत अच्छी रहेगी, क्योंकि महरूमी का एहसास नेगेटिविटी पैदा कर देता है, नेगेटिविटी जो है आपके गिर्द ऐसा ऑरा बना देती है जो आपके आसपास के लोगों को भी मुतासिर करता है और खुद इंसान की अपनी सेहत उससे खराब होती है। और अल्लाह सुबहाना ताला ने अपने बंदों की तारीफ में फरमाया, उसका जो इनाम मिलता है अल्लाह की रजा पर राजी रहने का, उसमें फरमाया कि जिन पर अल्लाह की तरफ से कोई तकलीफ या मुसीबत या गम आलम आ जाए तो उनकी जुबान पर बस एक जुमला होता है, कौलू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो अल्लाह ताला फरमाते अलैहिम सलावातु मिन रब्बिहिम व रहमा, कि ठीक है जो ये कहते हैं कि हम अल्लाह के लिए हैं और अल्लाह की तरफ लौट के जाने वाले हैं, अल्लाह की उन पर रहमतें नाजिल होती हैं, अल्लाह की तरफ से उन पर सलामती भेजी जाती है, और अल्लाह की रजा से बढ़कर तो दुनिया की कोई नेमत और यकीनन आखिरत की भी कोई नेमत नहीं है। और किसी ने पूछा अल्लाह ताला की रजा का पता कैसे चले, अल्लाह हमसे राजी है कि नहीं राजी, तो फरमाया कि अपने दिल से पूछ लो, अगर तुम मुझसे राजी हो तो जान लो कि मैं भी तुमसे राजी हूँ, और अगर हमारा दिल अल्लाह से नाराज है, माज़ अल्लाह खुश नहीं है, कंप्लेन्स कर रहे हैं, मेरी तो कोई दुआ कबूल नहीं होती, मेरी तो अल्लाह ताला माज़ अल्लाह नहीं सुनते, मेरे साथ तो अल्लाह ताला ऐसे ही करते हैं माज़ अल्लाह, तो फिर समझ लीजिए कि अल्लाह सुबहानहु ताला भी आपसे राजी नहीं है। तो ये बहुत खूबसूरत बात है कि जब हम अल्लाह से राजी हो जाएंगे, रदी अल्लाह अनहु व रदुआ, कि हम अल्लाह से राजी हो जाएंगे और अल्लाह सुबहानहु ताला हमसे राजी हो जाएगा, और खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। जब आप अल्लाह की रजा पर राजी हो जाएंगे तो अल्लाह आपको वो अता करेगा जिस पर आप राजी हैं। सुभान अल्लाह। सूरह मायदा के ताल्लुक से जो आपने आयत मुबारक कोट की है, मैं अक्सर बेशतर ये सोचती हूँ कि वो कैसे लोग हैं जिनके लिए अल्लाह ने फरमा दिया, हम कहते हैं ना कि चलो हम अल्लाह से राजी हो जाएं, हम सब्र कर लें हर बात पर, ये शुक्र कर लें, राजी बदरजा रहें, वो रब हमसे राजी हो जाए, वो कौन सा मेयार है? अल्लाह रब्बुल इज्जत हम पर अपना खास करम और रहम फरमाए। पूरी गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब ये है डॉक्टर साहिबा कि हमें दुनिया और आखिरत की जो कामयाबी है उसका राज है अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा और खुशनूदी, ये हमें इस पूरी गुफ्तगू से मालूम हुआ। क्या फरमा रहे हैं आप इस ताल्लुक से? देखिए, जो लोग अपनी जिंदगी अल्लाह की रजा और मंशा के मुताबिक बसर करते हैं, हर हाल में अपने रब को राजी करने की कोशिश करते हैं, और वो मतलब ऐसे आमाल बजा लाते हैं जो अल्लाह की रजा और खुशनुदी जिसके जरिए हासिल हो,
तो दुनिया और आखरत की हकीकी कामयाबियाँ उन्हीं लोगों का मुकद्दर होती हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इत्मीनान वाली जान अपने रब के पास इस हाल में आ कि वो तू उससे राजी हो और वो तुझसे राजी हो। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि ये वो लोग हैं जिनके दिलों पर अल्लाह ताला ने ईमान नक्श कर दिया है और अपने फैज से इनकी मदद की। अल्लाह ताला इनको ऐसे बागों में दाखिल करेंगे जिनके नीचे नहरें बहती हैं और वो हमेशा यहीं रहेंगे और ये अल्लाह ताला की जमात है और सुन लो अल्लाह की जमात ही कामयाब है। लेकिन मुस्लिम बिन यसार फरमाते हैं कि एक दफा मैं बहरीन गया और एक औरत ने मुझे खाने पे बुलाया। जब मैं उसके घर गया तो वो बहुत मालदार औरत थी, बेटे ही बेटे थे, गुलाम थे, लेकिन वो औरत मुझे बहुत गमगीन नजर आ रही थी। जब मैंने उससे पूछा कि कोई हाजत हो तो बताओ, तो उसने कहा कि जब आपका यहाँ से दोबारा गुजर हो, यहाँ आए तो मेरे घर आप जरूर आइएगा। जब मैं चंद साल बाद उस औरत के घर पे गया तो देखता क्या हूँ कि ना दौलत है, ना औलाद है, ना गुलाम है, लेकिन वो औरत बहुत खुश नजर आ रही है। तो मैंने पूछा कि दौलत कहाँ गई, तो कहीं दौलत सारी जाया हो गई, सब बेटों का इंतकाल हो गया और गुर्बत की वजह से गुलाम छोड़ कर चले गए, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ। मैंने कहा तू खुश क्यों है, तो कहने कि पहले मैं इस बात पर गमजदा रहती थी कि अल्लाह ताला ऐसा नहीं कि मुझे सारी नेकियों का बदला दुनिया में दे दे, अब सब कुछ छीन गया, खुश इस बात पर हूँ, मुझे ये यकीन है कि मेरा रब मुझे ये नेमतें आखरत में अता फरमाएगा। लेकिन मैं अपनी जिंदगी का तजिया बताऊं कि अल्लाह की जो लोग रजा पे राजी होते हैं ना, अल्लाह ताला उन्हें बहुत नेमतों से सरफराज करता है। आप अल्लाह की रजा के लिए किसी यतीम के सर पर दस्ते शफकत तो रखें, आप अल्लाह के लिए किसी मिस्कीन को खाना तो खिलाएं, आप किसी बच्चों को अपनी माँ की मोहब्बत, माँ बाप की मोहब्बत ना मिले तो जरा आप उनको माँ की शफकत तो दें, आपका शोहर उनको बाप की शफकत तो दे, और फिर उसके बाद भी बहुत से मसाइल हों लेकिन अल्लाह की रजा पर राजी रहें कि अल्लाह तू हमारा परवरदिगार है। और मैं तो जब भी मुझे किसी की मदद करने का, किसी के कोई काम करने का तो मतलब मुझे मौका मिलता है तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह तूने मुझे ये तौफीक दी, मेरी कोई औकात नहीं, तू मुझे दे तो जब भी मैं तेरी रजा पर राजी हूँ और ना दे तो जब भी मैं तेरी रजा पर राजी हूँ। और दुनिया में जो लोग हर हाल में अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए नेक अमाल अंजाम देते हैं और हर हाल में अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए जीते मरते हैं, दुनिया और आखरत की हकीकी खुशियां उनका इंतजार कर रही होती है, अल्लाह उन्हें परेशान नहीं करता। जाहिरी तौर पर तो देखिए मौत, किसी का इंतकाल हो गया, किसे, ये तमाम मामला तो अल्लाह के हाथ में, लेकिन आप यकीन करें कि ऐसे लोग कि मंजिल के लिए दो गाम चलें और मंजिल सामने आ जाए तो फिर अच्छी मंजिल उनका मुकद्दर होती है। देखिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आशूरे के दिन उनका पूरा जिस्म मुबारक तीरों से, नेजों से छलनी था, लेकिन सजदे की हालत में जान दे दी और कहा कि अल्लाह मैं तेरी रजा पर राजी हूँ। तो देखिए हमें जब गम मिले तो जब भी हम अपने रब को याद करें, खुशी के मौके पे भी अपने रब का शुक्र बजा लाएं और गम के मौके पर भी अपने रब का शुक्र बजा लाएं कि अल्लाह हम तेरी रजा पर राजी थे। किसी के कोई मौत हो जाए तो लोग नाउज़ु बिल्लाह अजीब अजीब की परेशानियों ने हमारा घर देख लिया, शुक्र अदा करें कि अल्लाह तेरी अमानत थी, तूने वापस ली तो मुझे और दे देगा। अल्लाह से कभी मायूस नहीं होना चाहिए और हर हाल में अपने रब की रजा पर राजी रहना चाहिए। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो थोड़ी सी बात, एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह ताला ने वही भेजी कि मूसा तूने मेरे लिए क्या अमल किया है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे रब मैंने रोजे रखे, नमाजें पढ़ी, ज़कातें अदा की, ये तमाम अमाल मैंने तेरे खातिर किए। तो निदा है कि मूसा नमाजें इसलिए पढ़ी कि तेरे लिए नूर है, रोजे इसलिए रखे कि तेरे लिए ढाल है, ज़कात इसलिए दी कि तेरे फायदे की बात थी, तूने हर अमल हर इबादत अपने फायदे के लिए की, तूने मेरे खातिर क्या अमल किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हो गए, तो फिर निदा क्या तूने मेरे खातिर किसी से मोहब्बत की, क्या मेरे खातिर किसी को दोस्त बनाया, किसी वली को दोस्त बनाया, मेरे खातिर किसी से चाहत रखी, यानी हर वो अमल जो खालिसत अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए किया जाए, उससे अल्लाह का रजा और कुर्ब हासिल हो, उसमें कोई जाती मफाद ना हो,
कोई रिश्तों की पासदारियां ना हो तो वो अल्लाह की रजा और खुशनुदी कहलाता है कि अल्लाह की बंदा जब गुनाहगार बंदा हो या तात गुजर बंदा हो, जब वो अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ्तार होता है तो जो अल्लाह का मती हो जाए तो कायनात की सारी चीजें उसकी मती हो जाती हैं और जमीन और आसमान की वसतें उनके कदमों में आकर गिर जाती हैं कि बस मेरे लिए तो इतना काफी है कि अल्लाह मैं बहुत गुनाहगार हूँ तो मुझसे राजी हो जाए। बेशक आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हम बेशक हमारे लिए अल्लाह ही काफी है। हम ये तस्बीह भी पढ़ते हैं और आप जिस तरह से गुफ्तगू इरशाद फरमा रही थी और आपने दौरान गुफ्तगू ये फरमाया कि जाहिर है हम कभी कभी परेशानियों से बहुत ज्यादा मुश्किलात से परेशान भी हो जाते हैं, कोई दुश्मन है उसकी चालों से परेशान हो जाते हैं, तो कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है ना कि दुश्मन की चालों से परेशान ना हो कि बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहतरीन चाल चलने वाला है। तो वो यकीनी तौर पर परवरदिगार आलम हमारे लिए उसने जो कुछ इस दुनिया में या वहां के लिए हमारे लिए रखा है वो हम नहीं जानते, उसकी मसलहतें हमारी जो अक्ल व शऊर है हम बहुत छोटे हैं, बहुत अदना हैं, बहुत कमजोर हैं, उसकी मसलहतें हमारे शऊर से बहुत बालातर हैं। कोई मैसेज डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर जुनैरा अंवर साहब, हदीस कुदसी बस कहना चाहूंगी कि अगर ये फिलोसफी समझ ली, यानी ये राज है, ये एसेंस है, समझ लिया तो इंशाल्लाह जिंदगी आसान हो जाएगी कि ऐ इब्ने आदम एक तेरी चाहत है यानी तेरी रजा जिसमें तेरी खुशी है और एक मेरी चाहत है, अगर तूने उसकी पैरवी की जो मेरी चाहत है तो मैं तुझे अता फरमा दूंगा, दे दूंगा, बख्श दूंगा वो जो तेरी चाहत है। हाँ, लेकिन अगर तूने नाफरमानी की उसमें मेरी जो मेरी चाहत है तो मैं थका दूंगा तुझे उसमें जो तेरी चाहत है और होगा वही जो मेरी चाहत। तो आप अल्लाह की रजा पे राजी नहीं रहेंगे तो कभी सोच नहीं सकते कि अल्लाह ताला हमें वो अता करें जो हम चाहते हैं। पहले हमें वो करना होगा जो हमारा रब हमसे चाहता है। फिर वो मकाम आ गया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर फिर रहा है और आप अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने वो किबला मुकर्रर कर दिया कि जो आप चाहते थे, जिस पर आप राजी थे। सुभान खुदा मुस्तफा की रजा चाहे। सुभान अल्लाह। अब आपकी जानिब से कोई मैसेज। देखिए ज़ैनब, ईमान की सरबुलंदी हुक्म इलाही पर सब्र करना और तकदीर पर राजी रहना है और मोमिन की मेराज तो यही है कि खुशी हो या गम हो, दुख हो या सुख हो, हर हाल में अल्लाह की रजा पर राजी रहता है और हर हाल में अल्लाह का शुक्र बजा लाता है। तो परवरदिगार आलम हमें ये तौफीक अता फरमा कि हमारी जिंदगी का हर अमल तेरी रजा और खुशनुदी हासिल करने के लिए हो, क्योंकि तू हमारा रब है, तू वाहिदुल्ला शरीक है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप दो चकाता में शुक्ति मार प्रोग्राम के असर मातिया आई कि ऐसा जो अल्लाह अब कभी मुस्कुराद है जब हमें दुनिया में झुकलाते कि फलां के पास ये है, फलां के पास ये और मेरे पास नहीं, तो वो एहसास महरूमी जो हमारे अंदर होता है वो हमें सुकून से जीने नहीं देता। राजी व रजा रहिए, इसी में सुकून है, इसी में आफियत है। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, दीनी मालूमात और अहकामात पे मबनी प्रोग्राम देखने के लिए हमारे चैनल ARYQTV को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपके पसंदीदा प्रोग्राम्स मिस ना हो।